गाइस, माय बर्ड विला में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने बर्ड को अपना हैंड टेम कैसे कर सकते हैं। तो मैं आपको बहुत ही इजी स्टेप बताऊंगा जो जिससे आप अपने बर्ड को आसानी से हैंड टेम कर सकते हो, चाहे वो कोई सा भी बर्ड हो, चाहे आपका पैरट हो, बजीज हो, कॉकटेल हो, कोई भी। ओके। तो गाइस, सबसे पहले तो आपको अपना केज खोल लीजिए। आपको सबसे पहले इसके लिए करना पड़ेगा कि ये आपके हाथ से न डरे, आपका डर निकल जाए इसके अंदर से। तो उसके लिए आप क्या कीजिए, सबसे पहले देखिए, मैंने कंघी ले ली थोड़ी सी हाथ के अंदर, लेकिन सबसे पहले मैं इसके अंदर सिर्फ एक हाथ ले जाके देखता हूँ कि ये मेरे हाथ से डरते हैं नहीं है। ये देखिए, मैंने दिखाता हूँ क्योंकि ये मेरे हाथों से बहुत कम डरते हैं, क्योंकि ये अब मेरे से बिल्कुल भी नहीं डरते। ठीक है। तो गाइस, अब एक बारी हम कंगनी के साथ स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है कि आपको ऐसे अंदर हाथ रख के कुछ नहीं करना, सिंपली बैठ जाना है। तो जब आप बैठ जाओगे तो ये थोड़ा सा टाइम लगाएंगे, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे करके ये आपके हाथ के अंदर, आपके हाथ के ऊपर आके बैठ जाएंगे। तो देखते हैं कितनी देर में आके बैठते हैं। तो गाइस देखिए, अब ये धीरे धीरे हाथ के पास आ रहे हैं। तो आपको सेम यही प्रोसीजर करना है। आपको अपने हाथ को बिल्कुल भी नहीं हिलाना, क्योंकि आप हिलाओगे तो ये आपके हाथों से डरना स्टार्ट कर देंगे। तो आपको स्टिल ऐसे ही रखना है अपना हाथ। ठीक है गाइज, तो अब देखिए, तो देखिए गाइज, ये दोनों आगे आराम से आपके हाथ के ऊपर आके बैठ के खा रहे हैं। तो गाइज, इसके बाद आपको सबसे पहले इनका ट्रस्ट गेन करना है। जब इनको लगेगा कि आप इनको कोई हानि नहीं पहुंचा रहे, तो उसके बाद आप इनको आराम से एक स्टेप आप अपना कंप्लीट कर लोगे। तो गैस, इनको खा मतलब कि ऐसे में आप इनको बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें। ये खा रहे हैं, इनको खाने दीजिए। ठीक है, अगर आप बीच में इनको छेड़ देंगे तो ये खाना बंद कर देंगे। तो गैस, आपने पहला स्टेप जो कर लिया, पहला स्टेप नहीं, एक्चुअली आप उसको दो स्टेप कह सकते हो, क्योंकि पहले आपने सिर्फ हाथ डाला अंदर तो उनको लगा कि आप मतलब कि ये आपके हाथ से डर रहे हैं, नहीं डर रहे। सेकंड आपको मैंने बताया कि कंगनी रख के। अब थर्ड देखो, मैं इनके आगे हाथ कर रहा हूँ तो ये उतना नहीं डर रहे हाथ से। ठीक है, ये शुरू शुरू में काटने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक्चुअली ये बस चेक करते हैं कि ये उनके लिए सेफ़ है या नहीं है। ठीक है। तो गाइस, अब आपको सेकंड स्टेप बताता हूँ मैं। ये देखिए, अब देखिए, मैं इनके आगे उंगली करता हूँ और इसको बोलता हूँ स्टेप अप। ये देखिए, ये मेरा पूरा हैंड टेम है। इसको मैं जैसे मर्जी ट्रेन करना चाहूँ वैसे ट्रेन कर लेता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी समझदार भी कह सकते हो आप इसको। लेकिन जो ये येलो वाला है, इसको मैं कुछ टाइम बाद लेके आया था, तो ये उतना हैंड टेम नहीं है। ये कई बार थोड़ा सा बॉसी है, थोड़ा सा काट लेता है, या एक्चुअली क्या है, ये इनका पेयर है ये। लेकिन देखिए, ये देखिए, ये भी उंगली पे आके बैठ गई, लेकिन थोड़ा सा कोशिश करती है, शरारती है ना, काटने की कोशिश करती है। तो गाइस, आप भी ऐसे करके इनको हैंड टेम कर सकते हैं। तो गाइस, आपने जैसा कि देखा कि पहले आपने इनके आगे खाली हाथ किया तो ये थोड़ा बहुत डर रहे थे हाथ से। फिर आपने इसको खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद इन्होंने आपके हाथ से डरना बिल्कुल बंद कर दिया। फिर मैंने आपको दिखाया कि आप इनकी चेस्ट के ऊपर उंगली रख के ऐसे थोड़ी सी प्रेस कीजिए और बोलिए स्टेप अप, तो ये आप अपने आप ही उंगली पे आके बैठ जाते हैं। तो गाइस, ऐसे ही आप इनको एक बार ट्रेन कर सकते हो, लेकिन आप ज़्यादा हड़बड़ी ना करें, थोड़ा सा पेशेंस रखें, क्योंकि इनको थोड़ा टाइम लगता है ट्रस्ट गेन करने में। जिस दिन इनको ट्रस्ट गेन हो जाएगा तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ ऐसे हाथ करोगे जो आपके हाथ पे आके बैठ जाएगा। तो गाइस, अभी के लिए इतना ही। थैंक यू। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई वीडियो। थैंक यू गाइस।